आदाब। लीजिए, आपको एक गजल पेश करता हूं कि मोहब्बतों की जमीन आसमां ही लिखता हूं, मोहब्बतों की जमीन आसमां ही लिखता हूं, मैं खुद से बिछड़ी हुई दास्तां ही लिखता हूं, मैं खुद से बिछड़ी हुई दास्ता ही लिखता हूं, जला के पर तू ही तो हुई रोशनी सी राहों में, जला के पर तो हुई रोशनी सी राहों में, मैं अपने हौसले की कहकशां ही लिखता हूं, मैं अपने हौसले की कहकशां ही लिखता हूं, शरीके के दुखों को ओढ़ के अपने बदन पे मैं अक्सर, दुखों को ओढ़ के अपने वदन पे मैं अक्सर, सितम के रंग में बरके तपा ही लिखता हूँ, सितम के रंग में बरके तपा ही लिखता हूँ, शिर है कि जो इस जन्म की निगाहों से अब भी ओझल है, जो इस जन्म की निगाहों से अब भी ओझल है, मैं उस जन्म की हर एक दास्तां ही लिखता हूँ, मैं उस जन्म की हर एक दास्तां ही लिखता हूँ। ये शेर है कि कभी गजल तो कभी गीत की अदाओं में, कभी गजल तो कभी गीत की अदाओं में, मैं खामोशी से दिले बेजुबां ही लिखता हूँ, मैं खामोशी से दिले बेजुबां ही लिखता हूँ। और आखिरी शेर है, इसमें मकता नहीं होता कि यही सलीका है उसकी अमा में रहने का, यही सलीका है उसकी अमा में रहने का, गजल में गीत में वो हुस्ने जा ही लिखता हूँ, गजल में गीत में वो हुस्ने जा ही लिखता हूँ, मोहब्बतों की जमीन आसमां ही लिखता हूँ, मैं खुद से बिछड़ी हुई दास्तां ही लिखता हूँ। शुक्रिया, शुक्रिया।